वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आई एम डॉक्टर शफक अजमत। आज की इस वीडियो में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक पे बात करने वाली हूँ, जो है कि जैसे कि आप लोगों को पता है कि वेदर चेंजेस आ रही हैं। ठीक है, पाकिस्तान में काफी जो है इलाकों में हल्की हल्की सर्दी शुरू हो चुकी है। यानी आप देख रहे होंगे कि थोड़ी थोड़ी सर्दी आ गई है। रात के वक्त सर्दी होती है, दोपहर के वक्त हल्की सी गर्मी होती है। तो ये क्या होता है, ये सबसे ज्यादा खतरनाक मौसम होता है, जिससे बच्चे सबसे ज्यादा बीमार होते हैं। जैसे कि कहा जाता है कि गर्म सरद हो जाते हैं। ठीक है ना, तो उसमें क्या होता है कि बच्चे ज्यादा बीमार होते हैं क्योंकि बच्चों की इम्यूनिटी वीक होती है। जब बच्चों की इम्यूनिटी वीक होगी तो वो वेदर कंडीशंस को उस तरह नहीं ले पाएंगे और वो ज्यादा से ज्यादा बीमार होंगे। उसमें आजकल बहुत कॉमन इशू है, वो ये है कि बच्चों का सीना खराब हो जाता है। ठीक है, जिसकी वजह से जिसे कि चेस्ट कंजेशन कहते हैं। इसके अलावा खांसी वगैरह का इशू है, फ्लू का इशू है। ये बहुत ज्यादा चीजें कॉमन है। तो इसके लिए आज मैं आप लोगों को एक रेमेडी बताने वाली हूँ, क्योंकि हम लोग क्या करते हैं, हम लोग रेमेडीज की तरफ इतना जाते नहीं है। हम अगर मेडिसिन की तरफ जा रहे हैं तो उसमें एंटीबायोटिक मिल रही है। एंटीबायोटिक जो होती है वो ज्यादा देना भी ठीक नहीं होता। ठीक है, ऐसी कुछ कंडीशंस होती है जो घर में ट्रीट नहीं की जा सकती, उसके लिए आप एंटीबायोटिक जरूर लें। ठीक है, लेकिन हर चीज को आप एंटीबायोटिक से ट्रीट ना करें, बल्कि उसके लिए कुछ होम रेमेडीज यूज करें। उसके लिए जो आज मैं आप लोगों को होम रेमेडी बताने वाली हूँ बहुत अच्छी है। तो उसमें आप लोगों ने क्या करना है, सबसे पहले तो मैं बता देती हूँ कि होम रेमेडी वो है क्या। होम रेमेडी ये है कि आप लोगों ने ले लेना है मस्टर्ड ऑयल, जिसे कि सरसों का तेल कहते हैं। ठीक है, थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल लेना है। ठीक है, वो आपने किसी पैन में डाल लेना है। ठीक है, और उसके अंदर आपने ये जो गार्लिक होता है, लहसुन जिसे कहते हैं, ठीक है, उसको आप लोगों ने चॉप करके, ठीक है, ये स्लाइसेस में करके आपने उस तेल में डाल देना है। और उसके अलावा आपने अजवाइन डाल देनी है। ठीक है, अब अजवाइन को कैरम सीड्स कहते हैं। ठीक है, वो आपने उसमें डाल के उस तेल को और उसके अंदर ये जो गार्लिक और कैरम सीड्स हैं, यानी कि अजवाइन और लहसुन है, इसको अच्छी तरीके से पका लेना है, जिसे जला लेना कहते हैं। ठीक है, आप लोगों ने उसे अच्छी तरीके से पका लेना है। पका लेने के बाद उसे ठंडा करके छान के किसी बोतल में निकाल लेना है और वो आपने इस्तेमाल करना है। अब आपने इस्तेमाल कैसे करना है कि आपने बच्चे को रात को सोने से पहले क्या करना है कि उसके आगे सीने पे लगाना है, उसकी कमर पे लगाना है, बच्चे के पाँव के तलवों पे लगाना है। ये आप लोगों ने चीज करनी है। इसके अलावा जब भी बच्चे को आप बाथ दें, ठीक है, नहाने के बाद भी आपने इस तेल को जरूर अपने बच्चे के सीने पे अप्लाई करना है, पीछे कमर में अप्लाई करना है और पाँव के तलवों के नीचे भी अप्लाई करना है आपने। ठीक है, तो ये जो होगा ये बेहतरीन रेमेडी है, जिससे क्या होगा कि आपके बच्चे की सर्दियां भी बहुत अच्छी गुजर जाएंगी। उसे इस तरह का चेस्ट कंजेशन वगैरह का मसला भी नहीं होगा। अगर हो भी गया है तो ये क्या करता है, बलगम को खारिज करता है। ठीक है, यानी कि चेस्ट कंजेशन वगैरह जो हो जाती है, स्प्यूटम जो हो जाता है, उसको ये काफी हद तक ठीक करता है। और साथ आप लोग कोई भी हर्बल मेडिसिन दे सकते हैं, जैसे कि तूत स्याह वगैरह, ठीक है, बनफशा शहतूत हो गया या कफरब सिरप्स हो गए, ये आप दे सकते हैं। हाफ बॉइल्ड एग दें अपने बच्चे को। इसके अलावा कहवे का इस्तेमाल करें। ठीक है, तो ये सारी चीजें अगर आप लोग करेंगे तो उम्मीद है कि आप लोग एंटीबायोटिक्स की तरफ नहीं जाएंगे, क्योंकि एंटीबायोटिक बार बार देना बच्चे को ठीक नहीं होता, वो उसकी इम्यूनिटी को भी लो कर देती है। तो आप लोग अगर इन चीजों की तरफ रहेंगे, होम रेमेडीज की तरफ रहेंगे, तो बच्चा भी जल्द ठीक हो जाएगा। लेकिन एक चीज बताते चलूं कि अगर आप लोगों को लगे कि बच्चे की कंडीशन ठीक नहीं हो रही बल्कि और ज्यादा खराब हो रही है, तो आप लोगों ने फौरन अपने डॉक्टर से कंसल्ट करना है, क्योंकि छोटे बच्चों में किसी भी चीज का रिस्क नहीं लेना चाहिए। लेकिन ये एहतियातें वो है जो हर माँ को करनी चाहिए सर्दियां जैसे ही शुरू हो। ठीक है, तो आप लोगों ने ये सारी चीजें कर लेनी है। तेल बहुत ज्यादा क्वांटिटी में बना के नहीं रखना, क्योंकि इसमें हल्की सी वो गार्लिक की स्मेल होती है, वो लगाएंगे तो फील तो होगी, लेकिन ये बहुत अच्छी रेमेडी है। ठीक है, तो आप लोगों ने थोड़ी क्वांटिटी में बना के रखना है, लाइक 3 to 4 टेबल स्पून आप मस्टर्ड ऑयल ले लें, सरसों का तेल ले लें, उसमें आप 3 to 4 जो है वो लहसुन के जवे जो होते हैं वो लेके उसको चॉप कर लें। और इसी तरह 1 टीस्पून जो है आप ये अजवाइन या कैरम सीड जो होते हैं ये लेके उसको अच्छी तरीके से पका लें, ताकि आप लोगों ने क्या करना है, 1 वीक के लिए भी आपका ये तेल बन जाए तो इनफ है। ठीक है, फिर नेक्स्ट वीक आप दोबारा से इसका न्यू बैच बना लें। इस तरह करके आप लोग अगर करेंगे तो वो तेल भी खराब नहीं होगा। ठीक है, और आपके बच्चे की भी सर्दियां अच्छी गुजरेंगी और आप भी खुश रहेंगे। ये है वो सारी चीजें जो आप लोग करेंगे, तो उम्मीद है कि बच्चे भी सेटिस्फाइड होंगे, क्योंकि बच्चा जब भी बीमार होता है, बच्चा बहुत इरिटेट होता है, बच्चा इरिटेट होता है तो वो माँ को तंग करता है। तो ये सारी चीजें जो है ये बहुत ज्यादा हो जाती है, पेरेंट्स के लिए भी मुश्किलात लेकर आती हैं। तो अगर आप लोग ये चीजें करेंगे तो उम्मीद है सर्दियां जो होंगी वो बहुत अच्छी गुजरेंगी। उम्मीद है आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको कोई भी कमेंट्स या क्वेरीज हैं तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज।